आज हम करने वाले हैं साहिल के साथ में प्रैंक। अच्छा, प्रैंक ही होने वाला है। हम लेके जाएंगे इसको और हम बोलेंगे कि भाई तेरी नई गाड़ी ठुक गई है हमसे गलती से। आइए देखते हैं बनाया। तो गाड़ी हमने स्टार्ट कर दी है गाइस, ये देखो ये फोटो हमने बनवाई है गाड़ी ठुकने की। कैसी लग रही है? तो बड़ी लग रही है, रियल लग रही है ना। टाइम आ चुका है प्रैंक करने का। साहिल को फोन करता हूँ मैं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। हेलो साहिल, एक प्रॉब्लम हो गई थी। अरे वो हम ना तेरी गाड़ी ले गए थे अभी, तो वो साइड से थोड़ी सी लग गई थी। अबे साले।